के मेरी नज़र हमारी बनाई गई तलवार पर पड़ी, जो कि अभी हमने 3D प्रिंटर से प्रिंट की थी। हमने 3D प्रिंटर के साथ बनाई है। ये देखें, ये अभी हैंडल नहीं है, सिर्फ इसके अंदर तलवार है, देख रहे हैं। ठीक है, इसे ग्रिप बड़ी बेहतरीन आई है इसकी। ये देखें, इसे अब हम इस तरह झटका देंगे, ये बाहर आ जाएगी तलवार। ठीक है, क्या कमाल की चीज़ है यार। ये प्रॉपर एक पीस बनाया है इसने इसके साथ, ये देख लें। ठीक है, अब ये पजल टाइप है, ये इसके अंदर ऐसे है, आप इसे रख के इसे ऐसे ये अंदर चले जाती है साड़ी, ये साड़ी की साड़ी अंदर चले जाएगी। ठीक है, ये अभी हार्ड है थोड़ी सी ना, जिसकी वजह से थोड़ा सा अड़ी है। ये अंदर चली गई, ये तो अगर फिर खोलनी है ये बाहर आ गई। क्या कमाल की चीज़ है, देख रहे हैं। ये तलवार